तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं आज सुबह उठते ही अपना दिवाली का लाइट ऑफ करता हूँ क्योंकि वो रात भर चला है। और देखता हूँ कि मेरा आज भी लाइट का पार्सल आने वाला है। तो फिर वो आ जाता है तब मैं उसे रिसीव कर लेता हूँ। और अपने नीचे का छत तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि देखने में कैसा लग रहा है। और फिर उसके बाद फिर मैं अपना दिवाली के लिए और पटाखा लेने के लिए चला जाता हूँ। पटाखा लेने के बाद घर आ जाता हूँ। और आप लोग देख सकते हैं मेरा लाइट कितना अच्छा लग रहा है। इसी वीडियो एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।